और ग्वालियर के बाद अब आपको लिए चल रहे हैं छिंदवाड़ा, और छिंदवाड़ा से एक ऐसी कहानी जिसने पूरे प्रदेश को हिला दिया, जहां इलाज के नाम पर मासूम जिंदगियां चली गईं और अब सामने आया है कमीशन का काला खेल। पुलिस का दावा है कि आरोपी डॉक्टर ने कथित तौर पर 10% कमीशन लेकर मिलावटी कफ सिरप पर्चे पर लिखे। हालांकि डॉक्टर के वकील इस आरोप को झूठा बता रहे हैं। 24 रुपए 54 पैसे की इस कफ सिरप ने इन बच्चों की जान ले ली। पुलिस की माने तो हर बोतल पर महज 2 रुपए 45 पैसे कमीशन के लिए डॉक्टर प्रवीण सोनी हर बच्चे के लिए पर्चे पर कफ सिरप लिखता रहा। अब इस कोल्ड ड्रिफ्ट को बनाने वाली कंपनी के मालिक और बच्चों की बीमारी के पर्चे पर कफ सिरप लिखने वाला डॉक्टर प्रवीण सोनी दोनों पुलिस की गिरफ्त में हैं। पुलिस की माने तो डॉक्टर प्रवीण सोनी ने खुद अपने बयान में कहा था कि उसे हर बोतल पर 10% कमीशन मिलता था। यही नहीं, प्रवीण सोनी जो दवा लिखता था उसकी बिक्री भी उनकी पत्नी और भतीजे की दवा दुकान से होती थी। हालांकि अभी तक इस मामले में डॉक्टर सोनी के किसी रिश्तेदार की गिरफ्तारी नहीं हुई है। डॉक्टर सोनी के अलावा उनके परिजनों में से किसी की गिरफ्तारी या किसी को रिमांड में लिया है क्या? नहीं, रिमांड में तो नहीं लिया, लेकिन वाइड ओपन है। जिसका जैसा पार्ट होगा उसके हिसाब से उसकी कार्रवाई की जाएगी। वहीं डॉक्टर सोनी के वकील का कहना है ये सारे आरोप झूठे हैं। पुलिस को अपनी स्टोरी कंप्लीट करना है। डॉक्टर साहब के खिलाफ कोई डायरेक्ट एलिगेशन नहीं है, तो उन्होंने उसको उसमें तकनीकी तौर पर संलिप्त करने के लिए इस बात की एक स्टोरी अपनी जो है वो फैब्रिकेटेड बनाई और कन्फेस करते हुए एक मेमोरेंडम लिया। उस मेमोरेंडम की जब तक न्यायालय में उसको सिद्ध ना किया जाए, पुलिस कस्टडी के मेमोरेंडम की एविडेंटरी वैल्यू कुछ नहीं है। तो जो 10% की बात है कि वो कंपनी या जो स्टॉकिस्ट या कोई डीलर किसी को वो कमीशन उनसे मिलता होगा उनको, वो बात सर्वथा जो है फैब्रिकेटेड और झूठी है। पुलिस की जांच रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि 18 दिसंबर 2023 को ही केंद्र ने पूरे देश में ये दिशा निर्देश दिए थे कि 4 साल से कम उम्र के बच्चों को फिक्स डोज कॉम्बिनेशन दवाएं न दी जाएं। फिर भी डॉक्टर सोनी ने ऐसी दवा लिखी, जबकि उन्हें पता लग गया था कि इससे बच्चों की किडनी खराब हो रही है, फिर भी वो दवा लिखते रहे। 10 साल पहले मेडिकल काउंसिल में मध्य प्रदेश के 20 से ज्यादा डॉक्टरों पर आरोप लगे कि एक निजी फार्मा कंपनी के खर्चे पर सपरिवार वो इटली घूम कर आए और उसके एवज में उस दवा कंपनी की एक दवा उन्होंने प्रिस्क्राइब की। 2008 से 2011 के बीच मध्य प्रदेश के बड़े डॉक्टरों पर एक और गंभीर आरोप लगा कि उन्होंने मरीजों पर दवाओं का परीक्षण कर दिया, वो भी उनकी सहमति के बगैर। ऐसे में दवा कंपनी और डॉक्टर दोनों पर कार्रवाई होनी थी, लेकिन आज तक हुआ कुछ नहीं। छिंदवाड़ा से अपने सहयोगी शाश्वत और भोपाल से कैमरा पर्सन रिजवान खान के साथ अनुराग द्वारी, NDTV।